कंफ्यूज हो के ओटीजी लेना चाहिए या माइक्रोवेव? चलो 1 मिनट के अंदर मैं आपको बता देता हूं कि आपके लिए बेस्ट कौन सा रहेगा। माइक्रोवेव का मतलब जल्दी काम निपटाओ। मान के चलिए सुबह सिर्फ 5 मिनट आपके पास बचे हैं, खाना गर्म करना है, फटाफट फ्रिज में से खाना निकालो, माइक्रोवेव में डालो और 1 मिनट के अंदर ये खाना गर्म होकर रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर आप संडे को शेफ बनना चाहते हैं, प्रॉपर ग्रिलिंग करना है, गार्लिक ब्रेड आप बनाना चाह रहे हैं, उसके लिए ओटीजी सबसे अच्छा रहेगा। टाइम जरूर इसमें ज्यादा कंज्यूम होता है लेकिन रिजल्ट उतना ही टेस्टी होता है। तो जैसे नॉर्मल टास्क खाना गर्म करना है, दूध गर्म करना है, इसके लिए माइक्रोवेव बेस्ट रहेगा। लेकिन स्पेशल टास्क जैसे कि ग्रिलिंग, बेकिंग या रोस्टिंग, इसके लिए ओटीजी सबसे बेस्ट रहेगा। एक सीक्रेट बताऊं, अगर आप समोसे को माइक्रोवेव के अंदर गर्म करेंगे तो अंदर से वो काफी अच्छा गर्म हो जाएगा, लेकिन बाहर से हो सकता है उसकी लेयर थोड़ी सी सॉफ्ट रह जाए। वहीं अगर आप ओटीजी का यूज करेंगे तो आपको बेकरी जैसा रिजल्ट मिलेगा, समोसे की लेयर बाहर से अच्छी तरह से क्रिस्प रहेगी। और ऐसे ही कंटेंट के लिए स्मार्ट शॉपिंग ज्ञान को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।